हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर, आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्थ। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम फेनिसिडिल एक्सपेक्टोरेंट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। कंपोजिशन, यूजेज, प्राइस, डोज, साइड इफेक्ट, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक है, एथिकल है, सब कुछ जानेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एबट कंपनी का आता है, आप देख सकते हैं। और 5 ml में इसमें डिफेटामाइन 14.8 mg और अमोनियम क्लोराइड 130 mg 138 mg और सोडियम सिट्रेट 57.3 mg। ठीक है, तो ये इसके कंपोजिशन रहता है। और प्रोडक्ट का नाम है फेनेंशियल एक्सपेक्टोरेंट। आप देख सकते हैं, ये स्पेशली खांसी को ठीक करने के लिए दवा है। एबट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड का ये अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। इसकी कीमत रहती है मार्केट में 39 रुपये 10 पैसे। इस सिरप को डॉक्टर की सलाह से लिया जाता है। इस सिरप को बच्चे भी ले सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, जेंट्स लेडीज़ कोई भी इस्तेमाल में ला सकता है। इस सिरप को डॉक्टर एडवाइस करते हैं खांसी के लिए, बलगम वाली खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए, ठीक है, फेफड़ों में एलर्जी के लिए, अस्थमेटिक पेशेंट को, या फिर किसी भी प्रकार की खांसी है, सर्दी है, गला ख़राब है, गले में खराश है, और उनको बलगम वाली खांसी है, या फिर किसी बाइक पे कुछ चलते चलते ठंड लग गई या सर्दी लग गई, उसकी वजह से खांसी है, तो उन सभी कंडीशन में इस फेनेसिडिल एक्सपेक्टोरेंट को इस्तेमाल में लाया जाता है। तो इसके डॉक्टर की सलाह के बिना इसको इस्तेमाल ना करें, और जब इसको इस्तेमाल करें तो एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखें। और बच्चों की या बड़ों की डोज जो है आपको डॉक्टर ही बताएगा कि आपको कैसे इस्तेमाल करनी है, कितने डोज के साथ इस्तेमाल करनी है। इसको आप गर्म पानी के साथ दिन में 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा, इसको लेने के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट देख सकते हैं, जैसे घबराहट सी हो सकती है, बॉडी इरेक्शन हो सकता है, और हेडेक हो सकती है, लूज मोशन हो सकता है, ये डायरिया हो सकता है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, तो इसीलिए डॉक्टर से कंसल्ट करें, फिर इसको इस्तेमाल करें। और ये सिरप जो है खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। बाकी कुछ रहता है कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें। बच्चों की पहुँच से दूर रखें, और दवाई का ओवरडोज ना लें, दवाई को कोर्स पूरा करें। और जब आप इसको परचेज़ करें, एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखें। कुछ रहता है कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूंगा। और इस वीडियो से अगर आपको कुछ हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।